फेयरफुल नाइट्स की इस अंधेरी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। सुनते रहिए हमारी आज की कहानी और ऐसे ही डरावनी कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। और अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलना। तो शुरू करते हैं आज की कहानी, द मिस्टीरियस लाइब्रेरी। ये कहानी है एक 12 साल की लड़की की जिसका नाम है एलिना। वो अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी और उसकी डैड एक बड़े से कंपनी में जॉब करते थे। पर एक दिन उसके डैड का प्रमोशन हो गया और उसकी डैड का ट्रांसफ़र किसी दूसरे शहर में हो चुका था। ये बात जब उसकी डैड ने घर आके उसको बताया तब, एलिना, बेटी मेरा प्रमोशन हो गया है, पर तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज़ है। हमें इस शहर को छोड़ के दूसरे एक शहर में शिफ्ट होना होगा। कांग्रेचुलेशन डैड, आपके प्रमोशन के लिए। मगर मैं दूसरे शहर में नहीं जाना चाहती डैड। इस शहर में मेरे सब दोस्त रहते हैं। मुझे नहीं जाना डैड उन्हें छोड़कर। एलिना, मैं जानता हूँ बेटी, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता इस बारे में। हमें शिफ्ट होना ही होगा बेटे। प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये मेरा नौकरी का सवाल है। फिर एलिना बहुत दुख के साथ बोली, ठीक है डैड, जो आप बोले। इसके ठीक 1-2 दिन के अंदर ही एलिना उसकी फैमिली के साथ दूसरे शहर में शिफ्ट हो गई और उसकी डैड एलिना को उसी शहर के एक स्कूल में एडमिशन करा दिया। मगर उस स्कूल में उसका कोई भी फ्रेंड नहीं बना, लेकिन उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ती थी क्योंकि उसे ह्यूमन कंपनी से ज़्यादा बुक्स पढ़ना पसंद थी और उस वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्कूल लाइब्रेरी में स्पेंड करती थी। रोज़ स्कूल ख़त्म होने के बाद 4 बजे एलिना बुक्स पढ़ने लाइब्रेरी में चली जाती थी और उसकी घर एकदम स्कूल के पास में ही थी, इसलिए एलिना देर तक लाइब्रेरी में बुक्स पढ़ती थी। और जब घड़ी में 6 या 6:30 बज जाते थे तब वो लाइब्रेरी से निकलकर उसके घर की तरफ जाती थी। ऐसे ही दिन बीतता गया, पर एक दिन एलिना की स्कूल में 2 महीने के लिए समर वेकेशन की छुट्टी दी गई और उस दिन भी स्कूल ख़त्म होने के बाद एलिना अपने घर नहीं गई, बल्कि वो रोज़ की तरह लाइब्रेरी में बुक्स पढ़ने चली गई। और उस दिन एलिना अपने पसंद की एक बुक पढ़ रही थी। तो पढ़ते पढ़ते उसको बिल्कुल भी टाइम का अंदाज़ा नहीं थी, मगर जब उसको ध्यान आया तब उसने घड़ी में देखा कि 7 बज गए। ओह गॉड, आज तो बहुत देर हो गई है। मुझे जल्द से जल्द यहाँ से निकल के घर जाना होगा। मगर जब एलिना लाइब्रेरी डोर के पास पहुंची तो उसने देखी कि डोर बाहर से बंद है। फिर एलिना ने आवाज़ देने लगी डोर खोलने के लिए। Please, someone open the door, please. Please, someone
बार कोई भी जवाब नहीं आया, क्योंकि तब तक पूरा स्कूल खाली हो चुका था और एलिना हमेशा जहाँ बैठ के बुक्स पढ़ती थी, उसने उस दिन वहाँ नहीं बैठा, बल्कि उसने लाइब्रेरी के एक कोने के टेबल में बैठी थी, जो कि एक बुक शेल्फ से गार्ड हो जाती थी। इसीलिए जब केयरटेकर ने दरवाज़ा बंद करने आया था, तो उसने एलेना को नोटिस कर नहीं पाया। जैसे जैसे समय बीतता गया, एलेना को और भी ज़्यादा घबराहट होने लगी और डर भी लगने लगी। फिर एलेना को अचानक से एक बदबू आने लगी और वो बदबू किसी सड़ी हुई चीज़ की बदबू थी। जैसे जैसे समय बीत रहा था, वो बदबू और तेज होती गई। ठीक उसी समय एलेना ने एक लड़की की रोने की आवाज़ सुनी। डर के मारे एलेना ने घबरा कर पूछा, कौन है वहाँ? कौन रो रहा है? पर किसी ने कोई भी जवाब नहीं दिया। फिर एलेना ने पीछे मुड़कर जो देखा, उससे उसकी रोंगटे खड़े हो गई। उसने देखी कि लाइब्रेरी के दीवार पे एक लड़की की परछाई, जो कि धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ रही थी। और तभी उसको डर के मारे चक्कर आने लगे और वो बेहोश हो गई। दूसरी तरफ बहुत रात होने के बावजूद भी एलेना जब घर नहीं लौटा, तब उसकी मॉम डैड बहुत परेशान होने लगे और उन्होंने स्कूल के प्रिंसिपल को फ़ोन करके सब बताया। तब प्रिंसिपल ने उनको बताया कि स्कूल में 2 महीने के लिए समर वेकेशन की छुट्टी दी गई है। फ़ोन रखते ही उसकी पेरेंट्स जल्द से जल्द स्कूल की तरफ गया और वहां पहुंच के उन्होंने देखा कि एक गार्ड स्कूल के गेट के पास ही बैठा था। फिर उन्होंने जब गार्ड को सारी बात बताया, तब वो तीनों लाइब्रेरी की ओर भागा। लाइब्रेरी तक पहुंच के जब गार्ड ने दरवाज़ा खोला, तब उन्होंने एलेना को ज़मीन पे पड़ी हुई दिखी। फिर जब बहुत कोशिशों के बाद एलेना को होश आई, तब उसने उसके साथ जो हुई थी सब बताना शुरू किया। और सारी बात सुनने के बाद गार्ड एकदम से चौंक गया था और फिर उसने बोलना शुरू किया। 6 साल पहले भी ऐसी ही गर्मी की छुट्टी पड़ा था और तुम्हारी उम्र का ही एक लड़की लाइब्रेरी में बंद हो गया था।
पर वो अनाथ थी। वो अपनी दादी के साथ रहती थी। उसके माँ बाप ना होने के कारण उसके दादी उससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता था और इसी वजह से वो उस लड़की को ढूंढने तक नहीं आया और वो ऐसे ही बंद पड़ी थी 2 महीने तक। फिर गर्मी के छुट्टी के बाद दोबारा से जब स्कूल शुरू हुआ, उसी दिन मैं जब लाइब्रेरी खोलने आया तब मुझे उस लड़की की सड़ी हुई लाश जमीन पे पड़ा मिला। ये पूरी बात सुनने के बाद एलेना और भी ज़्यादा डर गया और फिर उस लड़के के लिए उसको दुख भी हो रहा था। फिर उसने अपने पेरेंट्स के साथ घर लौट गया और फिर जब उसकी स्कूल शुरू हुआ तब एलेना को लाइब्रेरी में जाने से डर लगती थी और फिर से वो कभी भी देर तक लाइब्रेरी में नहीं रुकती थी।